अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है सलमान खान और मुझे लगता है आप सब भी ठीक होंगे। मैंने कहा आज फिर वीडियो बना लाते हैं, कोई बात नहीं। और ये कनक का मौसम है, कनक पक्की हुई है तो इस वक्त ये कनक बढ़ी रही है हमें। और ये हमारी कनक है, आपको नज़र आ रहा होगा। यहाँ पर मेरी गेंद है, ये हुई है। मैं गेंद को ढूंढने लगा हूँ, मुझे गेंद नहीं मिल रही। कोई बात नहीं, गेंद खड़ी गई है, नो टेंशन। हम तो हीरो हैं, सुपर हीरो। कोई टेंशन नहीं, कनक उत्तू ढी रही है। मैं क्या कुछ नहीं होता, ड्राइवर गलती होनी चाहिए। तो तुम सब ठीक ठाक हो। और इस वक्त तो ये आपको ट्रैक्टर नजर आ रहा होगा, ये देखें, ये आपको ट्रैक्टर नज़र आ रहा होगा। ये आगे आगे आ रहा है, ये कनक कुत्तू वड्डी जाता है। मैंने आख्या कनक सही तरीके वड्डता है। तो तुम ठीक हो, सब खैरियत है। मैं क्या चल वीडियो बना लेना। ये देखें,